जी लाट में हमारे पास जो आजकल जो है वकार भाई लोग चाइना वाला चीज दिखाते हैं जो बाहर मुल्क के लिए बनाते हैं। आज मैं आपको ऐसे चीज दिखाऊंगा जो फ्रांस का है और फ्रांस में मैन्युफैक्चर हुआ है। ओरिजिनल फ्रांस वाला है। ये देखो मोलिनिक्स मेड इन फ्रांस ओरिजिनल चीज है। अब इसका वर्किंग चेक करो। इसमें ऑटो सिस्टम भी है। ये देखो ये केमे का मशीन है। केमे का मशीन है। वकार भाई काफी बेहतरीन क्वालिटी में है। इसके साथ जो है सब पीस है। ये देखो बड़ा ब्लेड छोटा ब्लेड। ठीक है, फ्रांस वाला मीट बाल के लिए बेहतरीन चीज है। बहुत जबरदस्त क्वालिटी है। ये देखो मोलिनिक्स 4-in-1 है। प्राइस कितनी है? प्राइस आपकी व्यूअर्स के लिए ओपन मार्केट में 50,000 रुपए का कीमा मशीन है। आपकी व्यूअर्स के लिए सिर्फ और सिर्फ 25,000 रुपए, वो भी फ्री डिलीवरी के साथ। और एक माल्टा जूसर है, ये आपकी व्यूअर्स के लिए 5,500 रुपए। ये भी ओरिजिनल है। ये ओरिजिनल मोलिनिक्स वाला है। ये भी एक पीस है। ये भी एक पीस है और ये भी एक पीस है। जिसने पहले अभी तक किया उसको मिलेगा। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0314 9984 422। हमारा शॉप का एड्रेस है पेशावर कारखानों मार्केट, खालिद प्लाजा, साहिल इलेक्ट्रॉनिक्स। ओके।